أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ناظرين دس از ثاني خان اینڈ یو واچنگ نیو ایپیسوڈ آف انسائیڈ فائنینشیل مارکیٹس کیپیٹل مارکیٹ میں دیر از اے لاٹ آف ٹریکشن لاٹ آف انٹرسٹ 82,000 کا لیول جو ہے وہ بازار نے کراس کر لیا ہے ناؤ وی ہیو اسٹارٹڈ سیئنگ دا ڈیز کہ جب 20 بلین سے زیادہ کی ویلیو ٹریڈ ہوتی ہے دیٹ از اے پوائنٹ آف ویلکمنگ تھنگ بیکاز جو آپ کا پی میکس ہے اس کے ویلیو ٹریڈڈ 20 بلین سے زیادہ سسٹین کر رہی تھی پی ایس ایکس ایٹ کائنڈ آف چیلنجز اب پی ایس ایکس میں ویلیو ٹریڈڈ کا جو لیول ہے وہ 20 بلین سے کراس کر گیا ہے نیو ایشوئرز ہیو اسٹارٹڈ لوکنگ ٹوارڈز دی مارکیٹ اینڈ دی بگیسٹ آف دی بگیسٹ تھنگ از کہ جو سکوک ہے اس کی نیلامی جو ہے وہ پاکستان میں 100 ارب کی ویلیو ٹریڈڈ لے آتی ہے سو پاکستان کی بازار حصے کے لیے دیر آر نمبر آف گڈ نیوز نمبر آف گڈ اسٹوریز اینڈ ون آف دی بگیسٹ اسٹوری از سکوک اینڈ دی ادر اسٹوری از دا نیو لسٹنگ آن دا فور فرنٹ آف دا پاکستانی کیپیٹل مارکیٹ we have got another company coming to the main board of Pakistan Stock Exchange and that company is relating to the pharmaceutical sector BF Biosciences is the name of the company iski jo avaleen farokht hai wo 25 september ko hone ja rahi hai we thought we better speak to someone who understands this company who could explain the prospects and challenges in relation to investing into this company So we have got none else than the chief operating officer of this company, Mr. Farhan. وہ کافی عرصے سے کمپنی کے ساتھ وابستہ ہیں ان سے ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ یہ کمپنی کیا ہے اس کے پراسپیکٹس کیا ہیں اس کے اسپانسرس کیا ہیں اور یہ جو 1.93 billion rupees کو ریز کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں اس کی اسپینڈنگ کب کب اور کہاں کہاں ہونے جا رہی ہے اس وقت جو اسپانسرس کے ساتھ اگر کوئی ایسوسیٹڈ انویسٹرس ہیں گروپس ہیں تو وہ کیا ہے فرحان صاحب ویلکم ٹو دی شو اینڈ السلام علیکم وعلیکم تھینک یو فار انوائٹنگ ٹو دی شو مائی نیم از فرحان آئی ریپرزینٹ دی بی ایف بایو سائنسز لمیٹڈ ایز سی او آف دی کمپنی زبردست فرحان تھینک یو ویری مچ فرحان صاحب فرمائیے گا کہ یہ جو کمپنی ہے بی ایف بایو سائنسز اس کے نام سے لگتا ہے کہ یہ بایو ریلیٹڈ کوئی اینٹیٹی ہے فارماسیوٹیکل سیکٹر سے اس کا تعلق ہے تھوڑا سا ایک عام ناظر کے لیے ایک عام انویسٹر کے لیے تھوڑا سا بتا دیں کہ واٹ از اٹ دیٹ بی ایف بایو سائنسز از ان ٹو دا بزنس آف اینڈ گوئنگ فارورڈ واٹ آر یور پلانس بٹ اس سے پہلے یہ بھی ضرور بتائیں کہ اس کمپنی کے اسپانسرس کون کون ہیں جی جیسا کہ بی ایف بایو سائنسز سو بی ریپرزینٹ باگو and F represent Feroz. Right. Bago is a Argentinian based group. It's a billion dollar company. They are into like they are since last 90 years into the pharma business and it's a very big Latin American player. They own the 20% of the company and 80% is owned by Feroz Sons Laboratories Limited that PSX Feroz. The company is like one of the oldest pharmaceutical company in Pakistan. In fact, the first pharma company to be listed on Pakistan Stock Exchange in the 60s. So both are the sponsors. So that is B and F. And as far as biosciences is concerned, so BF Biosciences is the Pakistan's first biotech pharmaceutical. یہ پاکستان کی پہلی پائنیئر بایو ٹیک فیسلٹی تھی جو باگو اور فیروز نے باگو واز اسپیشلائزڈ ان دا بایو ٹیک فارماسیوٹیکلز ڈیو ٹو وچ دس جوائنٹ وینچر واز کیم ان ٹو ایگزسٹنس تو یہ تھوڑا سا دی بیک گراؤنڈ ہے اس کا اٹس ایز فار ایز بی ایف از کنسرن ہاؤ اباؤٹ دس جوائنٹ وینچر یہ جوائنٹ وینچر کی تھوڑی سی ہمیں مزید تفصیل بتائیں ایکسپرٹیز کے بارے میں بتا دیا پراسپیکٹس کیا ہیں بیکاز آف دس جوائنٹ وینچر دیکھیں یہ جوائنٹ وینچر اٹ ہیپن لائک اٹس ناٹ اے نیو جے وی لائک وی شیک ہینڈ ود باگو ان دا ارلی 2000s وین ایٹ دیٹ ٹائم ہیپاٹائٹس واز اے پینڈیمک سارٹ آف اسٹوری ان پاکستان اٹس واز اے ایپیڈیمک پاکستان واز ون آف دا لارجسٹ پاپولیشن ان ہیپاٹائٹس سی تو یہ کمپنی ہیپاٹائٹس سی کی جو دوائی تھی انٹرفیرونز ان کے ارد گرد کنسیو کی گئی تھی اور باگو جو کہ بہت بڑی اسپیشلٹیز رکھتا تھا بایولوجیکلز کے اندر بایو سیمیلرز کے اندر تو وہاں سے
ये जो एक पार्टनरशिप है इसका स्टार्ट हुआ, जहां से हमने बागू से फिनिश प्रोडक्ट्स पाकिस्तान ला के बेचना शुरू की। उसके बाद फिर बागू ने और फिरोज ने दोनों ने बोथ द कंपनीज केम इनटू अ कंसेंसस के जो पाकिस्तान की प्रॉब्लम है हेपेटाइटिस की, ये इतनी बड़ी है कि इसको आप इम्पोर्ट मार्केट थ्रू ट्रेडिंग नहीं पूरी कर सकते। उस वक्त पाकिस्तान में हेपेटाइटिस की दवाई 1,00,000 रुपए की मल्टीनेशनल्स कंपनी बेचती थी। तो फिर जब ये कंपनी लोकली बनाई गई तो बाबू ने हमें टेक ट्रांसफर किया, जिसकी बेस पे हमने हेपेटाइटिस लोकली उसकी दवाई बनाना शुरू की, इंटरफेरोंस जो थे। तो इस तरह ये जो एक जॉइंट वेंचर है ये केम इनटू एग्जिस्टेंस। अंडरस्टूड, अंडरस्टूड। सो नाज़रीन, वी हैव अंडरस्टूड दैट सन 2000 में जब हेपेटाइटिस वाज लाइक एनीथिंग, सबसे बड़ा मसला पाकिस्तान में, एक तादी बीमारी के तौर पे जाने वाली चीज़ जिसकी इलाज के ऊपर जो ख़र्चा होता था इलाज मुआलजे पे वो लाखों में हुआ करता था। एंड बिकॉज ऑफ दिस जेवी व्हाट स्टार्टेड हैपनिंग वाज के ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी भी हुई और जो इसकी कॉस्ट है वो लाखों से हज़ारों के अंदर आ गई। सो फरहान साहब, फरमाइएगा कि ये जो 25 और 26 को आप IPO प्लान कर रहे हैं, इसके अगराज व मकासद क्या है? पैसा जो आप रेस करेंगे वो इन्वेस्ट क्यों करेंगे? व्हाट इज़ द प्राइमरी ऑब्जेक्टिव बिहाइंड गोइंग टू द कैपिटल मार्केट? देखिए, हम गोइंग फॉरवर्ड थोड़ा सा आगे जाएंगे तो मैं आपको कंपनी की एवोल्यूशन जो है उस पर भी थोड़ा बताऊंगा। बट फास्ट फॉरवर्ड कमिंग टू योर क्वेश्चन, ये जो पैसा रेस करने जा रहे हैं, ये कंपनी ऑलरेडी लास्ट 3 सालों से एक एक्सपेंशन में थी। हम लोगों ने एक 4 अरब की एक्सपेंशन जो है वो कंप्लीट कर ली है। अब हम लोग जो पैसा मार्केट से रेस करने जा रहे हैं, ये हमारी कुछ इमीडिएट और मीडियम टर्म नीड्स हैं, जिनके अंदर हम लोगों ने वो जो 4 अरब की एक्सपेंशन लाई आ रही है उसको फीड करने के लिए हमें वर्किंग कैपिटल चाहिए। हमारे पास प्रोडक्ट्स, वी ऑलरेडी गॉट अप्रूवल फ्रॉम द रेगुलेटर, नाउ वी नीड टू बाय द रॉ मटेरियल्स। देन एक पोर्शन जो है वो कैपेक्स के लिए है, लाइक प्रोजेक्ट हमारा कंप्लीट हो गया बट अभी भी 500-600 मिलियन हम कोई इमीडिएट मीडियम टर्म फ्यूचर की कुछ नीड्स को देखते हुए प्लांट के ऊपर कुछ फर्दर, लाइक आपके क्वालिटी कंट्रोल का इक्विपमेंट, कुछ आपकी न्यू डोजेज फार्म्स के ऊपर इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं। बट वन ऑफ द लास्ट प्राइमरी पर्पज इज एक्सपोर्ट सर्टिफिकेशन। ये प्लांट में आगे चल के आपको बताऊंगा कि प्लांट की एनेटमी क्या है जो हमने लगाया है। तो बेसिकली उस प्लांट को हम सर्टिफाई करवाना चाहते हैं किसी फॉरेन रेगुलेटर से, जिसे SRAs कहते हैं, स्ट्रिंजेंट रेगुलेटरी अथॉरिटीज। जब वो रेगुलेटरी अथॉरिटी से सर्टिफिकेशन हो जाएगी तो इट विल ओपन लॉट ऑफ एक्सपोर्ट एवेन्यूज फॉर अस। सो दीज आर थ्री। जबरदस्त। ये फरमाए कि 55 रुपए की जो प्राइस है, what is the rationale behind that? what are the back end calculations behind that and the rationale? So dekhiye, do teen cheeze hain market ki pricing normally. Ek to kyunki aapki jo industry hai uska multiple jo hai usko dekha jata hai, ki dusra industry ka price to book value dekhi jati hai. अब क्योंकि ये कंपनी ग्रोथ स्टॉक है, बेसिकली बहुत छोटी सी लाइन, जब मैंने ये एक्सपेंशन शुरू की तो ये कंपनी की एसेट बेस थी 200 मिलियन यानी 20 करोड़ आज एक्सपेंशन के बाद ये 4 अरब की एसेट बेस है। तो बेसिकली इट्स अ ग्रोथ स्टॉक, बट स्टिल लाइक टू बी हैव अ मोर प्रोपोर्शनेट शेयर होल्डिंग फ्रॉम द पब्लिक एंड दैट इनिशियल फंडा ऑफ फिरोज, जो कि पाकिस्तान की पहली लिस्टेड कंपनी थी। हम लोगों ने इसका जो प्राइसिंग रखी है वो 9.3 के मल्टीपल पे रखी है ट्रेलिंग 12 मंथ्स पे, जबकि मार्केट इस वक्त अभी भी जो रैली आई है उसके बाद 20-22 के मल्टीपल के ऊपर ट्रेलिंग अगर अर्निंग्स देखें तो ये मार्केट में एक सिग्निफिकेंट डिस्काउंट है जो दैट वी कमिंग विद। तो फ्लोर प्राइस इज 55 और दूसरा वी वॉन्ट के ज्यादा से ज्यादा लोग पार्टिसिपेट करें और मार्केट शुड डिटरमिन के हमारी एक्चुअल वर्थ क्या है। ये सेम फार्मा सेक्टर के जो मल्टीपल चल रहे हैं वो 22 चल रहे हैं। या इट्स इन द रेंज ऑफ 20-22 ट्रेलिंग 12 मंथ्स जो मल्टीपल्स हैं। अंडरस्टूड, अंडरस्टूड। ये जो पैसे आप रेस करने जा रहे हैं, इसका अमाउंट 1.3 बिलियन के आसपास है, 28% न्यू शेयर इशू कर रहे हैं टू द पब्लिक, वेयर विल यू बी स्पेंडिंग दिस ह्यूज मनी?
नहीं, मैंने आपको बताया कि बेसिकली जो फ्लोर की वैल्यूएशन है, दैट आई टोल्ड यू दैट इट्स अ कैपेक्स, इट्स अ वर्किंग कैपिटल एंड देन एक्सपोर्ट रजिस्ट्रेशंस। बट अगर उससे ओवर एंड अबव हम जाते हैं तो बेसिकली मोस्ट रिसेंटली हम लोगों ने GLP-1s, ये जो डायबिटीज की लेटेस्ट दवाइयां हैं, सेमाग्लूटाइड वगैरह और इंसुलिन हमने लॉन्च की है अभी रिसेंटली, थोड़े दिनों पहले। इट्स अ ब्लॉकबस्टर ड्रग्स बेसिकली, तो अभी हमने इनको प्रीफिल्ड सिरिंजेस की फॉर्म में लॉन्च किया है। बट जो एक्सपोर्ट मार्केट है, जो फ्यूचर है डोजिंग का, वो प्रीफिल्ड पेन्स हैं, जिनके अंदर एक कार्ट्रिज आप एक प्रीफिल्ड पेन के अंदर डाल देते हो और आप अपनी डोज कैलकुलेशन एज पर एडवाइस फ्रॉम द डॉक्टर, हेल्थ केयर प्रैक्टिशनर, आप एडजस्ट करके बॉडी में इंजेक्ट करते हो। तो हम अभी वी आर होपिंग दैट के इंशाल्लाह इफ वी क्लोज इट एट द लाइक लास्ट लेग ऑफ द कैप साइज साइड और व्हाटएवर एडिशनल मनी वी विल रेज, वी विल अगेन इन्वेस्ट इट इन द नेशनल कैपेसिटी। ज़बरदस्त फरहान साहब, चूँकि वक्त हुआ जाता है छोटे से वक्फे का, वक्फे के बाद हम चाहेंगे कि आप हमारे नाज़रीन को ज़रूर बताएं कि जो आप बार बार 4 बिलियन के प्रोजेक्ट की बात कर रहे हैं, इसकी डिटेल्स आई थिंक समझाना लोगों को ज़रूरी है, सो दैट हम समझ सकें कि 1.93 बिलियन की वर्किंग कैपिटल के अलावा कहाँ कहाँ एप्लीकेशन हैं, उसके बेनिफिट्स क्या हैं। नाज़रीन डोंट गो नोवेयर, लेट्स मीट आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। नाज़रीन, प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में मैं फरहान साहब ने तफसील के साथ बताया कि व्हाट आर द प्रॉमिसिंग स्टोरीज, व्हाट इज़ द पर्पस ऑफ गोइंग टू द कैपिटल मार्केट, और जो 55 रुपये की प्राइस है उसके पीछे मल्टीपल्स कार फर्मा हैं जो कि फार्मास्यूटिकल सेक्टर के 20 के आसपास या 20 से 22 के दरमियान है। हाउएवर, मार्केट के मल्टीपल्स जो हैं वो 4 के आसपास हैं। हम इसे समझेंगे कि ये जो 4 बिलियन का जो प्रोजेक्ट है, इसकी तफसील क्या है और इसके इंग्रेडिएंट्स क्या हैं, सो दैट वी कुड अंडरस्टैंड व्हाई 1.93 बिलियन IPO। सो फरहान साहब, ओवर टू यू। थैंक यू। सो मैं आपको थोड़ा सा आपका ज़्यादा टाइम लूँगा, मैं आपको इस प्रोजेक्ट की एक इसके साथ जो इमोशनल हिस्ट्री है, लाइक आई वांट टू टेक यू फ्रॉम देयर। राइट, देखिए ये बहुत छोटी सी कंपनी थी, क्योंकि इट वाज पाकिस्तान फर्स्ट बायोटेक फार्मा। उस वक्त पाकिस्तान में बायोलॉजिकल्स का कंसेप्ट वो नहीं था, इनफैक्ट आज भी अवेयरनेस उस तरह नहीं है। ये लेटेस्ट साइंस थी। तो फास्ट फॉरवर्ड ईयर 2019 जब आया, कोविड आया, तो एक कंपनी थी अमेरिका में जिलियट साइंसेस, जिनकी दवाई रेमडेसिविर कोविड के अंदर अप्रूव हुई इमरजेंसी यूज के लिए। तो वी वर वन लकीएस्ट प्लेयर इन पाकिस्तान के उस कंपनी ने 5 इंडियन कंपनीज को लाइसेंस दिया, वो दवाई बनाने का टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की और बाहर 127 मुल्कों में एक्सपोर्ट करने का। उनमें से एक प्राउड पाकिस्तानी नाम था वो के BF बायोसाइंसेज लिमिटेड थी। जब हम लोगों ने वो लाइसेंस लिया, उस वक्त हमने प्रिंसिपली फैसला किया दोनों स्पॉन्सर के पास, आई वेंट टू बोथ फिरोज बोर्ड एंड बाबू बोर्ड एंड कन्विंस देम कि हम रेमडेसिविर से जो भी रेवेन्यू जनरेट करेंगे हम नेशनल कैपेसिटी के अंदर लगाएंगे। और प्राउडली हमने बहुत छोटी, उन जो 6 प्लेयर्स थे उनमें से हम सबसे छोटे थे, लेकिन हम लोगों ने 15 मुल्कों के अंदर वो कोविड की दवाई एक्सपोर्ट की, जिनके अंदर रेगुलेटेड मार्केट्स थी, इंडिया, इंडोनेशिया, यूक्रेन जैसी मार्केट्स। और हम लोगों ने फिर साथ ही एक प्रोजेक्ट कंसीव किया कि हम इस प्रोजेक्ट को एक्सपेंड करेंगे। फिर वी वेंट टू सम वेरी प्राउड पार्टनर्स, जिनमें करंदास पाकिस्तान है, उसने हमें एक फाइनेंसिंग दी। देन आई वेंट टू कमर्शियल बैंक्स। तो इस तरह करते कराते 3 अरब रुपया मैंने इकट्ठा किया एट लेस देन 2.5% फॉर 10 ईयर्स फाइनेंसिंग। और फिर वी वर काइंड, लाइक द सेंट्रल बैंक वॉज वेरी सपोर्टिव, कीपिंग इन व्यू द लाइक नेशनल इंटरेस्ट और इस प्रोजेक्ट की इम्पोर्टेंस जो थी। तो उन लोगों ने हमें एडवांस थ्रो करने दिया टू यूरोपियन मैन्युफैक्चरर्स। तो ये सारे का सारा प्लांट जो है, ये बेसिकली यूरोपियन प्लांट है। आज की डेट में पाकिस्तान के अंदर वन ऑफ द लेटेस्ट फैसिलिटी डिजाइन बाय यूरोपियंस, लाइक इक्विपमेंट इज डिजाइन देयर, मैन्युफैक्चर्ड देयर, कमीशन बाय द यूरोपियन कंपनीज।
तो बेसिकली उस 4 अरब के अंदर फिर हम लोगों ने 3 बड़ी इक्विपमेंट्स हैं, एक लाइफोलाइजर मशीन है वो टेलस्टार से है, एक सेंटागोन नाम की कंपनी है जो कि पूरी दुनिया में जानी जाती है फार्मा इक्विपमेंट में, उससे हम लोगों ने एक फिलिंग लाइन और एक प्रीफिल्ड सिरिंजेस की लाइन, प्रीफिल्ड सिरिंज वो होती है कि जहाँ इंजेक्शन की मशीन भर के उसको फाइनल करके बाहर भेजती है, मरीज को इंजेक्शन किसी वायल से नहीं भरना पड़ता, कॉम्प्लेक्स मेडिसिन जो होती हैं वो उसके थ्रू दी जाती हैं। सो बेसिकली ये हम लोगों ने 3 अरब रुपए से फैसिलिटी शुरू की, बाद में एस्कलेशन हुई तो इसकी कॉस्ट 4 अरब तक पहुंच गई। अब ये 4 अरब की फैसिलिटी फुली रेडी है, इसके अंदर कोई 10 दवाइयों के लिए हमें रेगुलेटरी अथॉरिटी ने अप्रूवल दे दिया है, उनमें से 3 दवाइयां हम मार्केट में लॉन्च कर चुके हुए हैं। बेसिकली ये हमारी जो बीएफ बायोसाइंस की पिछली कैपेसिटी थी उसको 10x बढ़ा देगा, right. और क्योंकि बीएफ बायोसाइंस जो है इसके क्रेडेंशियल्स हैं एक्सपोर्ट के इन कोविड, तो बेसिकली वी आर वेरी कॉन्फिडेंट कि जैसे ही हम ये एक्सपोर्ट सर्टिफिकेशंस ले लेते हैं तो वी विल जंप इनटू लाइक वेरी गुड मार्केट्स इन टर्म्स ऑफ एक्सपोर्ट्स। तो ये 4 अरब का प्रोजेक्ट जो है इसमें सबसे जो खूबसूरत बात है इसकी फाइनेंसिंग है कि ये 2.5% के ऊपर फाइनेंस हुआ फॉर 10 ईयर्स, और ये सारे का सारा प्लांट पाकिस्तान में $200 एवरेज कॉस्ट के ऊपर लैंड कर गया था, और आज अगर किसी ने ये प्लांट लगाना है तो उसे ये 4 अरब नहीं 7.5 अरब चाहिए बेसिकली। तो कंपनी का जो हमने उस वक्त हार्ड स्टेप्स लिए जब कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहा था कोविड के दौरान, नो दे आर लाइक इट्स अ नेशनल एसेट एंड इंशाल्लाह यू विल सी लॉट ऑफ ओपनिंग्स इन द योर फ्यूचर। जबरदस्त जबरदस्त, ये तो आपने समझा दिया 4 अरब की कंसम्पशन एंड वेरी जस्टिफाइड। सो 56 करोड़ पे यू वॉन्ट टू रेस फॉर न्यू प्लांट्स, भाई क्या करेंगे ऑपरेशनल साइड पे, क्या व्हाट इज योर स्टोरी? देखिए जब हमने ये प्लांट शुरू किया तो कुछ ऐसा इक्विपमेंट था जो कि हमने उस वक्त सोचा था कि ये जब प्लांट लाइव आ जाएगा तो वॉल्यूम्स बढ़ जाएंगे, उस वक्त हमें वो इक्विपमेंट चाहिए होगा। तो हम लोगों ने वो पैसे उस वक्त बाउंड नहीं किए, हमने कहा कि इसको लास्ट लेग पे देखेंगे, क्योंकि उस वक्त एक्विटी रेज करने के लिए मार्केट भी स्टेबल नहीं थी और हमारा थोड़ा सा वे ऑफ वर्किंग जो स्पॉन्सर्स का था वो भी ये है कि हम जब तक हमारे पास कुछ टेंजिबल ना हो हम मार्केट में भी ना जाएं कुछ फ्यूचर होप पे। तो ये जो इक्विपमेंट है ये प्राइमरीली इस प्लांट की एफिशिएंसीज को बढ़ाएगा, जैसे अभी कोई इंस्पेक्शन मैनुअली हो रही होगी तो अभी इस जो हम कैपेक्स के लिए पैसे रेज कर रहे हैं उसके लिए इंस्पेक्शन मशीन ले रहे होंगे, इसी तरह कुछ फॉर्मुलेशन वेसल्स हैं, कुछ चेंज पार्ट्स हैं। सो प्राइमरीली इस द सॉर्ट ऑफ अ एफिशिएंसी इंप्रूवमेंट प्लान इन द मीडियम टर्म टू लाइक कैटर द एक्सपेंडेड वॉल्यूम्स। सो दैट इज एंड इट इंक्लूड्स सम वेरी क्रिटिकल क्वालिटी कंट्रोल इक्विपमेंट। जब हमने एक्सपोर्ट मार्केट्स में जाना है तो हमें कुछ यानी लाइक मोर सेंसिटिव टाइप ऑफ क्वालिटी कंट्रोल इक्विपमेंट भी चाहिए होगा, तो वो हमने उसकी तैयारी कर रहे हैं इस आईपीओ से। जबरदस्त, एक्सपोर्ट मार्केट में जब आप जा रहे हैं व्हाट आर योर टारगेट्स, व्हाट आर इन्विसाज नंबर्स, कुछ आपने कहीं पे कुछ सर्टिफिकेशंस का भी जिक्र किया है, व्हाट आर दो सर्टिफिकेशंस और उनकी रेलेवेंस क्या है, इन खर्चों की जो कि आपके एक्सपोर्ट को बूस्ट करने के लिए किए जाएंगे? देखिए एक्सपोर्ट में 2 स्ट्रेटजीज हैं हमारी। पहली स्ट्रेटजी ये है कि हम क्विकली लाइक जो नॉन रेगुलेटेड मार्केट्स हैं जिसमें अफ्रीका है, जिसके अंदर कुछ सेंट्रल एशियन स्टेट्स हैं, कुछ सेंट्रल अमेरिकन कंट्रीज हैं जहां हमारे स्पॉन्सर बागू की प्रेजेंस बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो जिन मार्केट्स के अंदर सर्टिफिकेशन की अभी उस तरह नीड नहीं है फर्स्ट लेग में हम वहां एंटर हो रहे हैं और पैरेलल सर्टिफिकेशन के ऊपर काम कर रहे हैं। सर्टिफिकेशन हम लोगों ने एक वुडली बायोरिक के नाम से एक यूरोपियन कंपनी है, दे आर स्पेशलाइज्ड इन द सर्टिफिकेशन कंसल्टेंसी, मैंने उनसे लास्ट वीक एग्रीमेंट साइन कर लिया है, तो दे विल बी स्टार्टिंग देयर वर्क। वो एक लंबा प्रोसेस है जिसमें हमारे प्रोसेसेस को रिव्यू करेंगे, फिर वो वंस वी आर रेडी एट अ स्टेज के हम किसी एसआरए कंट्री में अप्लाई कर सकें तो वो हमें उसकी रेडीनेस पर लेके आएंगे, बट इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट लाइक एस्पेक्ट। तो वो सर्टिफिकेशन जो है प्राइमरीली हम WHO और पिक्स को टारगेट कर रहे हैं, उससे ये होगा कि हमारे लिए बहुत सारे पिक्स कंट्रीज की जो रेगुलेटेड मार्केट्स हैं फ्यूचर में वो ओपन हो जाएंगी। So that is our game plan as far as exports are concerned and certifications are concerned. And how about the products जो
आप जिन में आप कोई जगह बनाने जा रहे हैं, कौन सी प्रोडक्ट्स, कौन सी रीजन में आप देख रहे हैं कि आपको ज़्यादा रेवेन्यू दे सकती है? देखिए, बेसिकली मैंने जैसे बताया कि 200 मिलियन की फैसिलिटी जो एसेट बेस्ड थी 4 अरब की हो गई बेसिकली। तो आप प्रोडक्ट रेंज जो है वो बहुत ज्यादा डाइवर्स होने जा रही है इस कंपनी की। प्रोडक्ट रेंज पहले बहुत कंसंट्रेटेड बायोलॉजिकल्स के इर्द गिर्द थी, छोटी कैपेसिटी थी। अभी हम लोग प्राइमरीली हम लोगों ने इंसुलिन लॉन्च कर दी है। पाकिस्तान के अंदर इंसुलिन इस वक्त एक डायलीमा है। हमारे 30 मिलियन लोग जो हैं, 30% पॉपुलेशन जो है वो डायबिटीज से इस वक्त शिकार है बेसिकली, जिसमें से 8 से 9 मिलियन लोग वो हैं जिनको पता ही नहीं है कि हमें डायबिटीज है। डायबिटीज के अंदर बेसिकली इंसुलिन में बहुत काम करने की जगह है। हमने प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया है, वी आर गेटिंग वेरी गुड रिस्पॉन्स। इसी तरह हम लोगों ने डायबिटीज की एक और प्रोडक्ट है सेमाग्लूटाइड। आज की डेट में जो इनोवेटर पाकिस्तान में बेच रहा है उसका मार्केट साइज 2 अरब का है बेसिकली, जो लेकिन सिर्फ दवाई बनती है साल की 25 से 30 हजार लोगों की, जहां पे 30 मिलियन लोग इस बीमारी का शिकार हैं। तो हम लोग वहां पे एक बड़ा कॉस्ट इफेक्टिव सा और एक कंपेरेबल सॉल्यूशन लेके आ रहे हैं सेमाग्लूटाइड का जेनेरिक वर्जन सीमाटाइड के नाम से। इट्स समथिंग वी हैव वेरी गुड होप ओवर दिस प्रोडक्ट। हम लोगों ने एक प्रोडक्ट है एनोक्साप्रीम सोडियम, वो लॉन्च की इन प्रीफिल्ड सिरिंज फॉर्म। आवर सोर्स इज USFDA अप्रूव्ड चाइना बेस्ड सोर्स फ्रॉम विच वी आर गेटिंग इट, एंड वी हैव गॉट वेरी ट्रिमेंडस रिस्पॉन्स फ्रॉम द मार्केट। वो प्रोडक्ट भी लाइक मल्टीनेशनल यूज टू डू इन पाकिस्तान। तो आप देखिए, देयर आर टू एस्पेक्ट्स। ये यही नहीं है कि हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं बेसिकली। पाकिस्तान के अंदर आज भी 70% इंसुलिन जो है वो इम्पोर्ट हो रही है, और इम्पोर्ट भी अब जो मल्टीनेशनल्स हैं वो दे आर गेटिंग इट मैन्युफैक्चर्ड आइदर इन बांग्लादेश और इंडिया, तो वहां से बन के यहाँ आ रही है। तो हम लोग इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन भी करेंगे इंशाल्लाह इस प्लांट से। सो देर आर टू फोल्ड स्टोरीज, वन इज एक्सपोर्ट बट द अदर वन इज के जो इसकी कोर मेडिसिन हैं दे आर प्योरली इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन, जिनके अंदर एक आपको बड़ी सब्स्टिट्यूशन भी नजर आएगी। सो दीज आर द लाइक की मॉलिक्यूल्स। देन वी हैव हेपरिन सोडियम। हम बेसिकली अभी बड़े नीच कुछ प्रोडक्ट्स हैं उनमें आ रहे हैं लाइक उसको आप लोग कैसे कम करने जा रहे हैं, और जो आपकी एक्सपोर्ट की स्टोरी है इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ COVID-19 रिलेटेड मेडिसिन एंड इंसुलिन एंड अदर मेडिसिन, उसको भी हम थोड़ा सा समझेंगे। नाज़रीन, डोंट गो नोवेयर, लेट्स मीट आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। सो फरहान साहब, ओवर टू यू। एक्सपोर्ट की ज़रा शॉर्ट सी स्टोरी 30-40 सेकंड में अगर बयान कर सकें, बिकॉज वी हैव गॉट 4 मोर क्वेश्चंस एंड वी हैव गॉट ओनली 7 मिनट्स। ओवर टू यू प्लीज। सो एक्सपोर्ट मैंने आपको बताया 2 लेग्स स्टोरी है। 1 नॉन रेगुलेटेड मार्केट, और फिर जब सर्टिफिकेशन हो जाएगी तो रेगुलेटेड मार्केट्स के अंदर कंपनी की ऑलरेडी इंडोनेशिया के अंदर एक बहुत बड़ी एक्विटी है, लाइक वी हैव अ पार्टनर देयर बेसिकली। तो हम इन मार्केट्स को सबसे पहले दोबारा टैप करने की तरफ जाएंगे, और हमारी प्राइमरी जो वहाँ पे हिंट होंगे वो ये GLP-1s होंगे, नॉक्साप्रीम सोडियम होगी, फिर इसी तरह यानी जो है कुछ पेरेंटल ड्रग्स हैं, PPIs हैं, जो कि हम इन मार्केट्स के अंदर टारगेट कर रहे होंगे। And also, what are you doing in Central America? सेंट्रल अमेरिका के अंदर जो इस वक्त बड़ी बेट हम लेना चाह रहे हैं वो 2 प्रोडक्ट्स है। एक तो सीमाग्लूटाइड है, जो मैंने आपको डायबिटीज की दवाई है प्राइमरीली, बट अब इसका यूज ओबेसिटी में, मोटापे में भी बहुत ज्यादा प्रिस्क्राइब हो रही है। वहां पे बाबू बेसिकली जो हमारा पार्टनर है उसने अभी ये दवाई डेवेलप खुद से नहीं की, तो सो उसकी प्रोडक्ट अभी डेवलपमेंट में है, इसलिए वो हमें हेल्प आउट कर रहा है टू रीच इन दोज मार्केट्स। साथ में एक ह्यूमन रिकॉम्बिनेंट एरिथ्रोपोइटिन है, वो हम वहां पे कुछ पैनामा एंड गोतेमाला लाइक दीस कंट्रीज वी हैव अ वेरी गुड इंटरेस्ट फ्रॉम दीस मार्केट्स। सो दीस 2 प्रोडक्ट्स वी प्राइमरली वांट टू प्ले इन द सेंट्रल अमेरिका थ्रू द हेल्प ऑफ बागो। हाउ अबाउट दिस लाइफ सेविंग ड्रग सेगमेंट, व्हाट आर यू डूइंग इन दैट सेगमेंट? देखिए, जो हमारी प्राइमरीली पोर्टफोलियो है ये है ही सारा, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ये क्रिटिकल मेडिसिन्स हैं, बायोलॉजिकल्स हैं,
poor parentals हैं, तो primarily they are life savings basically. ये सारी essential medicines हैं, but ये है कि इनके अंदर भी like कुछ हमारे पास very specific molecules हैं जिनके अंदर हम local market के अंदर we want to have a presence. We already have a presence in oncology like gastroenterology, hepatology. हम अब उसको expand कर रहे हैं diabetes landscape के अंदर, आपकी cardiology के अंदर basically we are expanding it. और जो हमारी expansion story है वो backed by जो oral segment है हमारी parent company जो है उसकी already presence Pakistan में devices business के अंदर, oral acute chronic के अंदर they have very good presence. तो we are supplemented by that presence as well. So हमें start से कुछ बहुत ज़्यादा करना नहीं पड़ेगा, we just need to synergize that. So we have understood आपकी product base क्या है, आपकी product side growth क्या है, technical side पे growth क्या है, आपका vision, mission in terms of product base, export story, import led growth, import substitution. We have understood all that, but now something related to the finance of why a person should go and participate in your IPO. एक investor के लिए ये समझना ज़रूरी है कि what is your growth story from the finance aspect in last 3 years, what have been your growth rate, आपने shareholders को जो investors हैं आपकी company के stakeholders हैं उनको आपने किस तरह के returns दिए in last 3 years, 5 years, do you have numbers? So देखें basically like the story was halted by COVID-19. COVID के अंदर हमने इस facility को एक human crisis था तो हमने इसकी 100% capacity COVID के ऊपर shift कर दी थी. COVID के बाद और COVID के दौरान हमने कोई around $8 million की इस country से export की basically, ठीक है, और हम लोगों ने कोई 600 million पाकिस्तानी रुपीस cash के अंदर like saving की जो के फिर बाद में इसी plant की expansion में invest हुई. अगर पिछले 3 साल का देखें मेरी growth तो कोई 40% का CAGR है जो मैं मेरी growth है basically, और आज मैं अगर 3.5 अरब के ऊपर ये साल close करने जा रहा हूँ तो next year after that 4 billion expansion above after that insulin, semaglutide, noxaprin, अगला साल जो होगा वो इंशाल्लाह कोई 7 अरब के अराउंड, यानी मैं अपनी टॉप लाइन को डबल कर रहा हूँ नेक्स्ट ईयर. और सेम इज विद द बॉटम लाइन, 10% की बॉटम लाइन ड्राइव होगी, कोई 20 का बिटा होगा. तो जो इन्वेस्टर है उसको मैं ये कहूंगा कि उसने दो चीजें देखनी है बस, एक तो उसने हमारी लेगेसी देखनी है, दूसरा उसने ये देखना है कि 3 साल के अंदर पूरे पाकिस्तान की लिस्टेड फार्मा स्पेस जो है उसकी सारों की मिलकर भी इन्वेस्टमेंट देखी जाए तो वो इतनी इन्वेस्टमेंट नहीं बनती जो हम अकेलों ने इस नेशनल कैपेसिटी के अंदर की. बेसिकली हमारे यहाँ फार्मास मैच्योर सेगमेंट हैं, कुछ नया होता नहीं है. बट अगर आप आज जब मल्टीनेशनल इस कंट्री से एग्जिट कर रही हैं और अगर कोई ऐसा प्लांट जो कि हिस्ट्री के अंदर लाइक वन ऑफ द स्टेट ऑफ द आर्ट फैसिलिटी है इस कंट्री के अंदर, तो उसको एज अ ग्रोथ स्टॉक देखें. बेसिकली ग्रोथ स्टॉक मींस के जिसके अंदर आज आप एंट्री लेते हैं तो देयर इज अ लॉन्ग वे टू प्ले. बेसिकली आपके पास देखें जो मैच्योर कंपनी होती है वो 30-40 साल पुरानी कंपनी है, वो अपनी एक ग्रोथ स्टेज के ऊपर आके एक जगह आके स्टेबिलिटी आ जाती है. एक बंदे ने 10 अरब के ऊपर ग्रोथ देनी है और एक ने 3.5 अरब के ऊपर ग्रोथ देनी है. तो बेसिकली इट्स अ ग्रोथ स्टॉक, हैव ट्रस्ट ऑन अस. लाइक इफ वी डिलीवर ड्यूरिंग द कोविड, वी परफॉर्म लाइक पाकिस्तान की हिस्ट्री के दो वर्स्ट 3 साल पिछले 2 साल थे जिनके अंदर डॉलर, इन्फ्लेशन, एक्सचेंज रेट पैरिटी, उनके अंदर भी रहते हुए बाय द ग्रेस ऑफ आलमाइटी अल्लाह हम लोगों ने ये 4 अरब की इन्वेस्टमेंट जो है इसे कंप्लीट किया. और हम आपके पास पैसे लेने तब आए हैं जब हमने फैसिलिटी गो लाइव कर दी है, तब नहीं आए जब कहीं बीच में हमने पैसे लेके कोई एक्सपेंशन करनी है और फिर जाके हम कोई 2 साल बाद दोबारा कहेंगे कि अब हम कमर्शियल प्रोडक्शन पे जा रहे हैं. सो दैट इज द फंडा फॉर योर इन्वेस्टर्स एंड लाइक दे वी विल नॉट लेट देम डाउन. जबरदस्त. ये बताएं कि जिस मार्केट में आप हैं बायोटेक इंडस्ट्री की, इसका पाकिस्तान में क्या प्रॉस्पेक्ट, पाकिस्तान में इसकी जो ग्रोथ पोटेंशियल है उसके नंबर्स के ऊपर डू यू हैव अ व्यू एंड विजन? देखिए बेसिकली जो आपके मार्केट के नंबर्स है ना वो थेराप्यूटिक टू थेराप्यूटिक वेरी करते हैं. लेकिन देखिए हमने इस मार्केट को हेपेटाइटिस से शुरू किया था
ओवर टाइम हमने डेवलप किया, हमने हेपेटाइटिस की सब्स्टिट्यूशन लोकल कर दी, डायलिसिस की दवाई एरिथ्रोपोएटिन जो है पहले सब इंपोर्ट होता था कोरिया चाइना, आज लोकल है, दो प्लेयर्स बड़े जो हैं वो हम और एक और है, 70-80% मार्केट कंट्रोल करते हैं। इनोक्साप्रीन सोडियम की स्टोरी मैंने आपको बता दी, एक कंपनी थी इम्पोर्ट है, आज भी इम्पोर्ट है, हम लोकली शुरू हो गए। तो लेकिन मैं आपको बड़े बड़े मॉलिक्यूल्स का साइज बताऊं तो जिससे सिर्फ इंसुलिन, एक बायोलॉजिकल जो ह्यूमन इंसुलिन है, 12 अरब की मार्केट साइज है। इसी तरह जो सिमाग्लूटाइड है वो एक प्रोडक्ट 35,000 लोगों की दवाई 2 अरब की मार्केट थी, हम उस 35,000 लोगों के लिए जो दवाई लेके आ रहे हैं ये 1/3 ऑफ कॉस्ट एट विच वी वर बाइंग द इनोवेटर प्रोडक्ट। तो मार्केट साइज इज गोइंग टू बी ह्यूज, लाइक मार्केट साइज उस तरह अभी अपने आप को लाइक वो डॉक्यूमेंटेड है ही नहीं है, बट आप इन दो प्रोडक्ट का पोर्टफोलियो साइज ही देख लें तो आपको देखें 16-17 अरब की मार्केट आपके सामने बनती है सिर्फ अगर आप दो प्रोडक्ट्स को लगा लें। ज़बरदस्त ज़बरदस्त फरहान साहब, चूँकि प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है, हम चाहेंगे कि आप हमारे नाज़रीन और इन्वेस्टर्स के लिए अगर कोई मैसेज देना चाहें तो हमारा प्लेटफॉर्म हाजिर है। देखिए थैंक यू, बेसिकली जो प्रॉस्पेक्टस है इट्स बीन अप्रूव्ड बाय द रेगुलेटर्स, वी हैव प्लेस्ड ऑन द वेबसाइट, बोथ बीएफ की वेबसाइट एंड आरएफ हबीब लिमिटेड की वेबसाइट के ऊपर पड़ा हुआ है। मेरी सबसे रिक्वेस्ट है प्लीज डू रीड द प्रॉस्पेक्टस, वी हैव बीन वेरी ट्रांसपेरेंट, वहाँ पे एक इन्वेस्टर की डिसीजन मेकिंग के लिए जो प्राइमरी इंफॉर्मेशन है वो वहाँ पे अवेलेबल है। मैंने आपको कुछ चीदा चीदा प्रोजेक्ट के कंपेटिटिव एज जो हैं, फ्यूचर है वो बता दिया, बट आई वुड रिकमेंड कि एवरीवन शुड गो थ्रू द प्रॉस्पेक्टस। वो हो सकता है जब आप बात करते हैं और उससे फैक्ट्स को एवेलुएट करते हैं तो इंटरप्रिटेशंस नॉर्मली इट कैन बी चेंज, तो बेसिकली डू हैव योर एवेलुएशन, प्लीज जरूर प्रॉस्पेक्टस को पढ़ें, उसमें रिस्क एरियाज डिफाइंड हैं और ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज भी डिफाइंड है, उनको देखते हुए फैसला करें। बट ऑन द अदर साइड लाइक हमारी बागू की एक लेगेसी है, फिरोज की एक लेगेसी है एंड बीएफ की अपनी परफॉर्मेंस है, चाहे वो कोविड में है, चाहे हेपेटाइटिस सी की मार्केट थी, चाहे जो एक बेसिकली लास्ट 2-3 साल का 40% का सीएजीआर एक है, टीम इज देयर, बेसिकली फैसिलिटी इज देयर, तो दीज आर द फैक्टर्स, इनको देखते हुए अपना फैसला करें एंड वी फील मोर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑन आवर शोल्डर्स दैट वट एवर वी हैव कमिटेड टू टेक द मनी, हम उस मनी को उसी तरह ही यूटिलाइज करें। वी हैव अ फिजिशरी ड्यूटी, मेरे ऊपर सबसे बड़ी ड्यूटी है बेसिकली दैट दोज फंड्स शुड बी यूटिलाइज्ड इन अ मैनर दैट वी कैन एक्चुअली कंट्रीब्यूट टू द इन्वेस्टर एंड देन द नेशनल कैपेसिटी एज वेल। फरहान साहब, आपका प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमने तफसील के साथ समझा कि ये जो नई कंपनी लिस्ट होने जा रही है इसके प्रॉस्पेक्ट्स क्या हैं, इसके चैलेंजेस क्या हैं, इसका जो ग्रोथ रिकॉर्ड है वो हमने सुना कि वो ग्रोथ रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, 30% तक की इन्होंने ग्रोथ देखी हुई है। बट अगेन उनकी तरह मैं भी कहूँगा कि डोंट लिसन टू मी, डोंट लिसन टू हिम, लुक एट द ब्रोशर, रीड द ब्रोशर एंड देन मेक अ डिसीजन। जो चंद सीधा सीधा बातें मुझे अट्रैक्ट की, जिन बातों ने दोज थिंग्स हुआ कि ये 1.93 बिलियन का जो कैपिटल रेस करने जा रहे हैं प्राइमरीली कुछ वर्किंग कैपिटल में और कुछ नए प्लांट मशीनरी में इस्तेमाल करेंगे। हमने फर्दर जब डिलीव किया तो हमें पता चला कि प्लांट नया लग चुका है बट उसमें कुछ पार्ट्स हैं, कुछ और चीज़ें हैं, सप्लीमेंट है जो कि अभी 56 करोड़ का लगने जा रहा है। जिन मार्केट्स को एक्सप्लोर कर रहे हैं, जो सबसे ज़्यादा चीज़ मुझे अट्रैक्ट कर गई दैट वाज कि अनरेगुलेटेड मार्केट को ये फोकस कर रहे हैं। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे बहुत सारा कैपिटल गोरे का पाकिस्तान में सिर्फ इसलिए आ जाता था 90s में कि वी वर नॉट अ वेल रेगुलेटेड मार्केट, देन थैंक्स टू SEC काफ़ी सारी चीज़ें अच्छी हुई, अब श्रीलंका में इसी तरह का पैसा जाता है। इसी तरह फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में जो अनरेगुलेटेड मार्केट्स हैं वहाँ पर देर इज़ अ बिग मनी, और ये जो बीमारियां हैं आपकी शुगर से लेकर कोविड और इंसुलिन से लेकर बाकी दूसरी ड्रग प्रोफाइल्स, लाइन ऑफ ड्रग्स, लाइफ सेविंग ड्रग्स, इसमें मार्जिन काफ़ी अच्छे हैं। एक और चीज़ जो कि इनकी काफ़ी पॉजिटिव थी, अट्रैक्टिव थी, एंड दैट वाज के इंपोर्ट लेड ग्रोथ की सब बातें करते हैं, इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन के ऊपर दे हैव गॉट अ प्लान, और सबसे अच्छी बात यह कि रेगुलेटर ने इनके एक एक पैराग्राफ के एक एक सेंटेंस को देखकर
स्टैम्प किया है. सो यू नीड टू बी कंफर्टेबल के पर्सपेक्टिव में चीज़ें जो होंगी वो अच्छी होंगी, प्रॉस्पेक्ट्स को देखें और इनका जो दिया हुआ ऑफरिंग डॉक्यूमेंट है उसको पढ़े बगैर कोई फैसला ना करें. हम और आप नेक्स्ट वीक एनालाइज करेंगे कि आप लोगों ने इसको कैसा रिस्पांस दिया और इसमें कैसी एक्टिविटी रही ड्यूरिंग द बुक बिल्डिंग प्रोसेस. नाज़रीन, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़.